या तो ना जब दोनों में कोई बैलेंस हो जावे जाए के दोनों बराबर की हैं के या इस वक्त दीन बचा लू या दुनिया बचा लूँ कि दोनों चीजें ओपन है ऑप्शन दोनों ओपन है मसला यह है कि पैसा कमाते वक्त

आप रब को साथ रखा करो इजाजत आगे बता दे क्या गण पा रहे कारोबार आबाद रहेंगे शादी रहोगे जिंदा रहोगे मुख्य जी कोई गरीब है तो रमजे दब नहीं जाता ये दौलत मंदी है ये तुम देखो दौलत की ट्रबल देखो क्या कुछ हो पड़ा है आप लोग झूठे बचो मुनाफ से बचो जगह बचो किसी और मुसलमान को परेशान करते थे बच्चा चलो इसी काम कर दो वादा करो हम मुसलमानों को परेशान नहीं करेंगे मुसलमान का जो अबे हैं ये कच्चे हैं पक्के हैं उनको नहीं करेंगे चोसे तो बात रही और कभी बदले पर करो जानों को माफ रखो आराम से पहले चल पे जाओ और दिन वही वो जज के साथ आज ये रुजू करो और किताबों की इलम क्या करो रिजू करो आज ये अल्लाह मुजीद अल्लाह बताओ

माफ कहें जात वाय जिस हाल में तुम हो तो ये बात है कि अल्लाह कहता है मेरा जिक्र करो करवट करवट जिस तरह भी हो लेटे हुए हो जागते हुए हो जिस हाल में और मैं सुनता हूँ तो मैं कहता हूँ आज के ज़माने की सबसे बड़ी ट्रेरिटी है कि मॉडर्न मैन वादा नहीं पूरा करता अल्लाह तह तो पूछेगा एक आदमी जल्द ने, तो ने पूछा भाई भी तूने वादा नहीं पूरा किया कहते मैंने वादा पूरा करने का वादा नहीं किया था अभी इसलिए वादा पूरा करने का वादा करो इसलिए मेरे साथ वादा करो क्या वादा करो अभी बड़ मजाक है ना था सबने हम क्या हम वादा करते हैं आपसे कि हम अपने वादे पूरे करेंगे क्या वादा करते हैं हम अपने वादे पूरे करते हैं पिछले की वो वादे भी पूरे करेंगे ठीक है मजदूर है आप ईमानदार हो मेरी निगाह क्या हो मुसलमान हो ईमानदार हो तुम सच्चे हो बस ये इतनी सी बात है इसको निकाल दिया जाए जो भी वादा किए पूरा करिए आप वादा करो कहते कर, हाँ ये बात है तो ये फैलेंगे वादा नहीं करते कोशिश कर वादा करो पूरा ओमान ही मान है और बाकी में बर रास्त अल्लाह बरता अल्लाह अपने बंदर को नहीं छोड़ता अल्लाह अपने बंदर के साथ साथ हैं वो हर वक्त चाहता है कि तुम सीधा करो अल्लाह का सीधा करो अल्लाह को पुकारो सारा ईमान मान से है ना पढ़ लो दिन की बखी है पढ़ा दीन की, की किताब ना पढ़ो हाँ माँ बाप की किताब पढ़ लो उनकी इतना सही कर लोखापी है बातें पूरे कर लो तो बात किया मोहब्बत कर लो अल्लाह के साथ बातें की तो ना ही नहीं सच्ची धच्ची बातें ठीक है बातें करते ना आप पूरी करता है वो जिंदगी तो पढ़ाई जाओ नफ़ करो ठीक है क्या पढ़ना है हमने कितना बड़ा हो जाना है कितना छोटा हो जाना है गोरे बड़े देख नाम भी आके खत्म हो जाएंगे यानी कि बेचारा आपको कहा बन जाते माजी सुनते जाना जरूर है अवला कितने जाना है जाना है अलग के पास जाना है यानी कि महा बाप के पास जाना है बुजुर्गों के पास आपते दादा ज्यादा बैठे होंगे कौन कौन लोग होंगे वो कहीं दादा होगा कोई नाना नहीं चलाएगा कहीं और नहीं चाह हाँ नागे बंदे होंगे तो पहुंच तो गए कुछ हमारा जो है ना चब्बर वहां पहुंच गया तो बाकी कुछ लेके हम जा रहे हैं बाकी है। ये सब कुछ तो ही रहे वहां पर चाय चाय मिलेगी आपको बेहतर बाकी चाय चाहते हैं वहां पर लोग और उनके लिए जो शख्स जिस तरह आप कहते हैं ये टी एस टी अफसर आप पढ़े लिखे लोग जानते हैं टी एस टी अफसर होते हैं इनको अफसर बनाने से पहले एक अकेडमी में ट्रेनिंग होती।, होती है उसका नाम गया सिविल सर्विस अकेडमी है ना ट्रेनिंग होती है ना अभी ये कौन है ये तो कहीं कहने का अकेडमी है अभी ये पन है के लेकिन ये जो यहाँ पर ट्रेनिंग हो रही है कि इनको ऑफिसर रहना है डिप्टी कमिश्नर बनेंगे यहाँ पर इनको तालीम हो रही है अल्लाह तला में आया कि इसने जन्नत में जाना है आप समझे बात अल्लाह के इल्म है, उसके इरादे में है उसके फैसले में क्या है में है, इरादे में फैसले में है जिसको जन्नत में लेके जाना है उससे दो चीज वाला काम नहीं कराता जन्नत में ले जाना है दो चीज वाले को काम कराएगा जिसमें धोला में जाना है उससे जन्नत वाला काम नहीं कर सकता इसलिए जो हम जन्नत में जाने वाले हैं वो यहीं से शुरू हो गए जिन्नत अब अदमे एहतियात है जो आदमी जन्नत काम कर रहे हैं वो जन्नत में ही है इसलिए वो कुछ लोग कह गया कि जन्त सही है आज अगर तुम्हारा इरादा राधा छोड़ने का हो गया गुनाह छोड़ने का हो गया धुलम छोड़ने का हो गया वादा पूरा करने का हो गया तुम जन्नत में भी दाखिल हो गए देर को नहीं है अब दाखिल हो आज ही दाखिल हो गए क्योंकि वो अल्लाह तला जिसको ले जाना है जा ये चीज उसके नाम सिखाएगा कहाँ से सिखाएगा जो फाती है जन्नत में जाएगा जन्नत तो वो मुकाम है जहाँ तुम्हारा कोई मुकालम नहीं है जिंदगी में मखालत करने वाला जन्नत में नहीं ये रहा नहीं क्योंकि वहाँ तो सारे आपने रू बरू है कोई किसी का मकालम नहीं है आप मेरी बात मेरे कुछ ये नहीं है कुछ नहीं रही है सब अल्लाह के सामने है वो अल्लाह के आपको मतलब अल्लाह तो जी है जी ये है कि जिन लोगों ने अल्लाह की तरफ किया ये यह सुनिए से कर वो यहीं से जन्नत में चलेगा कहते आपका मुखाल के नाम बताओ दुआगा भैया पर दुआगा तुझे दुश्मन नाम लिखाओ जी उनको अब श्री नार करना है मेरे दुश्मनी बढ़ी हमारे अच्छा तुझे कुछ चाहिए आपको कितने पैसे चाहिए प्लाट पिलाते मेरी बदतमें रहती हूँ जो कुछ ठीक है ये भी जन्नत चले गए वो कोशिश कीजिए खिलाफ बात कहते खोजना अब इतना बड़ी तकलीफी है कैसे बारी कैसे बड़ी बी है इससे बचाना ये नहीं है कि यहाँ से जिंदगी गुजारा करता जा रहा है बेचारा चौबत में है आगे जाके जिंदर में चला जा रहा है अलग होगी ना वो जिंदगी इसके साथ में है ये बात समझे कि यहाँ बेचारा तो जिंदगी गुजार रहा है रहा है फटाफटी चार चार शादियाँ कर लेगा कितने से कर लेगा ज़िंदगी जहाँ से चल खास दिल्ली है कि बाबा साहब को बाबा फरीदेखर रहा उन्होंने ख़ाब देखा बल्कि ख्वाब यह दरियान देखा उनकी बशारत पाक की जो इस दरवाजे से दाखिल हुआ वो अमन में आ गया मन दाखिला आज बाबा फो वफिल अमन जिस बाखल हुआ बोल फो वफिल जन्नत बल के लगा जन्नत में चला गया उस दरवाजे का नाम रखनी जन्नती गेट भजती गेट लोगों से बड़ी मदद में शुरू के बाद कि बाबा साहब अच्छे बगी आदमी है जनती बजती थोड़ा सा जहाँ लगा दिया बजती है कुछ वफ़द बताने गया है बोलो आप जैसे जाने लो फिर बाबा अहमद लिया आपने कबाल कर दिया बिजती जरा जहाँ ही लगा दिया आपने जहाँ लगता कि लगेगा बिजली दुरा लगता है इधर है किधर लगता है अब आपसे बताओ तुम कौन से दिलवा देते हो वो आदमी जो ये दरवाजे पे खड़ा है कि दो बंदे बंद नहीं जाने देने पक् नहीं जाएगा अब तुम देखो कि तुम्हारे दिल के बिश में कुछ बंदे गैर कर रही हैं तुमने गैर कर दिए हैं सारी आने दो वो भी आ जाएगा पता बात <laughs> क्या मुझक वो क्यों आया वो भी आएगा आएगा ना आपको आने दो सभी कहो आने दो तुझे क्यों बोले हो एक बार से पूछ रहा था <laughs> भी आने चलो इतनी को बोलते इतनी बोले है तो है ना पहले लो सब कारण पर ये जन्नत जन्नत क्या है एट पीस विद एवरी वन क्या है एट पीस विद एवरी वन हर एक के साथ अमन हर एक के साथ सुना बस जन्नत का गार्ड काम शुरू होता है जिंदगी से जिस शख्स को हजूर पाक की मदद अता होगी वो किधर जाएगा जन्नत चाहिए आगे और क्या है यही जन्नत है यही जन्नत है जो हासिल हो सकूने खातिर इस शेर बन जाएगा क्या बिखरा है यही जन्नत है जो असल और खातर और दो जब यही दुनिया है जो आराम नहीं जन्नत है जो असल हो सुकून खातर और दो जब यही दुनिया है जो आराम इधर जो आराम नहीं है तो किधर जा रहे हो किसी को मिलाओ कितनी बेचैन हूँ परेशान हूँ बस उधर समझ जाए है तो नहीं बेहू भाई तू बढ़ तू है क्या वो तो मजूद ही मौजूद है आप, तो आप यहाँ पर क्या रखो क्यों आज आप, आप तो बड़ी अहसास बातें बताइए आपका ख्याल रखो क्योंकि माँ बाप मिल जाए ना छोड़ो ना कब उगा कहते आप किधर जाते हैं अब तो ऐसा करना कहते वो ठान के थे पिछावर में पिछावर को शाह साहब मिल गया सैयद पीर साहब राह मस्जिद मरीज मीब पठान ने पापी सफर में हम जा रहे हैं कहते देर जाता है जा तो सैयद है हमारा पीर है आप यहाँ छपर पर आएगा हम ये तुम्हारा तो मकबरा पे इधर अब तुम्हारी पूजा करेगा तो हम किधर जाने देगा ऐसा नहीं करना माँ बाप की साथ तो रही है खिदमत कर लो यही जन्नत है क्या कर लो जितनी खिदमत खिदमत करवाना उनके हक से ज़्यादा उनके तकाजे टिकाते ज़्यादा बस ये बिल्कुल मतलब जन्नत है औजादों के साथ शबकात जन्नत है औजाद को डील टिकाना जन्नत है एट पीस विद एवरी वन जन्नत है ब दरिया की नदी की रवानी के साथ साथ झगड़ा किए बाजार किदारों के साथ चलते जाओ सफर करते जाओ फिर आगे जाना है शेयर आगे जाना है आगे रहना आगे जाए वह चलते जाओ अल्लाह के नाम पर बस वही के साथ काम रख लो अल्लाह तब को आबाद रहते हैं अल्ला तब खुश रख के बस खुश रहा करो और आबाद रहा करो हर चीज़ मुकम्मल है दीन बहुत आसान चीज़ है बहुत आसान चीज़ है दिन किताबों का नाम भी है दिन क्या है किताबों का नाम नहीं है लेक्चर का नाम नहीं है मौजूद लम्हे का नाम है एक लम्हे का नाम क्या लम्हा ये तुम देख रहे हो अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हो कि उसने तुम्हें तो देखने के दिया बिनाई का शुक्र अदा करो या अल्लाह तेरे शुक्र है कि चांद निकला तारे निकले और मुझे देखने की तोफ़ी भी, भी है पूरा दीन है क्या है पूरा दीन है या अल्लाह जान्ला में मेहरबानी है कि हमें चांद तारे नजर आ रहे हैं तूने बनाए और इनको देखने के लिए मेरी आँख बनाई तेरा आधार बाद शुक्र है बस ये पूरा दीन है मुकम्मल दीन इस्लाम है यार बहुत शुक्र है कि तूने हमारे अजीरबा के बदले पर है कि हमें उम्म से पैदा किया बड़ा तेरा शुक्र है आप तो रहमत आरिका नाथ की रहमत है और हम तो मत है अच्छा रहमत ही रहमत है ये अल्लाह का शुक्र जाकर हजूर बाग के शुक्र जाकर उन्होंने अल्लाह करा दिखाया अल्लाह के शुक्र जाकर की बात अदाकर बस इशारा ठीक है यही हो जाएगा किताबों का पढ़ा किताबें ना पढ़ेगा मैं वो किताबें से मना कर रहा हूँ हाँ ऐसे नहीं, नहीं तो किताब में पढ़ते जाना पढ़ते जाना पढ़ते जाना ये ख़त्म नहीं हो जाएगा अम्बल ही ख़त्म हो जाए दुआ कर रहो जित रहो एक दुआ कर लो अल्ल तब के हालात बहुत असलाह करे अल्लाह ताली आपको खुशहाल ज़िंदगी अदा करे खुशहाल का मतलब है कि आपके साथ में खुश रहो इससे बेतन भी हालात मत हो जाए अच्छा और भी अच्छी हालात हो जाए मुल्क के लिए दुआ करो कि मुल्क के अंदर कोई तजाद और प्रसाद ना हो और मुल्क जाए वो कायम दायम रहे और यार बिल आदमी मुल्क पर थोड़ी थी कर और जहाँ इंसानी ने, ने मुश्किल डाली है इंसानों ने मुश्किल डाली है तो अपनी तरफ से खान जान क्योंकि तू ही कर सकता है बंदा अपनी कर सकता है जैसे यार बार फरमा सर फरमा ताब को आसानियत ता आ फरमाया हम और दिलों को अपनी याद से, से, से बात फरमा यार अपने से की याद से बात सल्ला तौर